मेरे को डायरेक्ट बोले ना फिर ये बोलता है कि मुझे क्यों डायरेक्ट बोला, आपको क्यों बोला? अरे आपको नहीं बोला है तो दूसरा फिर बोलते हैं क्या है? मेल करने के लिए तो उस दिन मेरे को भी तो बोलना चाहिए था कि तुम्हें भी मेल करना है। मेरे को कर लो फिर ज्यादा टीम्स खेला जा रहा है। क्यों इतने खुश हो तुम? एक तो मैं बगल में हूँ, मेरे को बोलना चाहिए ना कि भाई बहुत ज्यादा खुश है। तो सर बोला कि क्यों कर दिया। सर आज तो पूरा खाली खाली है। तीन चार लोगों की बर्थडे थी ना शायद, तीन का मैंने देखा मुस्कान का तो मुस्कान तो चली वो तो भागी और सौरभ सौरभ भीड़ में आज हो रही है क्या? लास्ट डे होता है ना, लास्ट सैटरडे या फ्राइडे तो 2 ही रहेगा। हमारी रोटियां कहाँ हैं? ये तो बनी है ना, मैंने तो बोला था। समझे, बोट ऐसा ही बना है क्या? उठना नहीं पड़ता हूँ, मतलब धरती के नीचे है क्या? अजीब बना है भाई। इसको क्या बताऊं? तूने समझाना बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर श्रीवंशी, हैप्पी बर्थडे टू यू। भेजो तुमको पारी